Redmi Note 10 Pro एक हैंडसेट आया है जिसमें किसी भी प्रकार का साउंड नहीं आ रहा है और कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, बस साउंड की प्रॉब्लम है। कुछ भी कर लो कोई साउंड नहीं आता है, ना तो कॉल पे आ रहा है ना ही मीडिया का साउंड आ रहा है। यूट्यूब या इंस्टाग्राम पे कहीं पे भी कोई साउंड नहीं आ रहा। सबसे पहले फ़ोन खोलेंगे, इसके बोर्ड की तरफ देखेंगे। बोर्ड में Qualcomm का 7150 CPU, तो हम CPU पे पहला बार करेंगे, उसके बाद देखेंगे कि CPU से बहुत ज़्यादा फॉल्ट बनता है। प्रॉपर तरीके से हीट करके आराम से CPU उठा लेना है। उठाने के टाइम ध्यान देना है कि कोई भी पैड फटना नहीं चाहिए या फिर CPU में स्क्रैच नहीं होना चाहिए। उसके बाद बोर्ड को अच्छी तरीके से क्लीन करना है। बोर्ड का जितना भी ग्लू लगा हुआ है उसको प्रॉपर तरीके से क्लीन करने के बाद CPU के ग्लू को क्लीन कर लेना है। अच्छी तरीके से क्लीन होने के बाद रिबॉल करना है 199 PPT से या 183 PPT से। अच्छी तरीके से रिबॉल करने के बाद ध्यान देना है कोई भी बॉल हमारा छोटा बड़ा नहीं होना चाहिए। उसके बाद हमें एक बार रिफ्लो करना है पेस्ट लगा के। उसके बाद हमें बोर्ड में बिठा देना है। बोर्ड में बिठाते टाइम ध्यान देना है कि नीचे हमारा जो है सर्कल एरिया उसमें कहीं PPT ना हो या फिर कोई पैड हमारा बड़ा ना हो। इन सब चीज़ों का हमें खास ध्यान रखना है। प्रॉपर तरीके से इसको बिठा देना है। बिठाने के बाद चेक करेंगे हमारा काम बनता है कि नहीं। देखो जब CPU रखेंगे बोर्ड में उसमें कम पेस्ट लगाएंगे और उसके बाद थोड़ी देर रिफ्लो करने के बाद हम पेस्ट डाल देंगे ताकि CPU अपनी जगह में प्रॉपर बैठ जाए और अपने आप वो मूव करके बैठ जाता है CPU, ठीक है। उसके बाद हल्का सा जब बोर्ड हमारा गर्म होगा तभी हम इसकी सफाई कर लेंगे। प्रॉपर तरीके से सफाई तभी होती है जब वो बोर्ड हमारा गर्म होता है, वरना पेस्ट सूख जाता है। फ़ोन को चेक करते हैं ऑन करके, फ़ोन प्रॉपरली ऑन हो चुका है, ऑन करके चेक करते हैं हमारी जो प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हुई है कि नहीं हुई है। अभी आप देख सकते हो हमारी प्रॉब्लम प्रॉपरली सॉल्व हो चुकी है, ठीक है। और भी ऐसी जानकारी के लिए और ऐसी वीडियो देखने के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हो।